जरा रुको पीटर, तुमसे जरूरी बात करनी है। पीटर, ये वो उम्र है जब इंसान अपनी शख्सियत बनाता है और फिर जिंदगी भर उस पर कायम रहता है। याद रखो बेटा, बड़ी ताकत के साथ बड़ी जिम्मेदारी भी आती है। क्या आपको डर है कि मैं कोई मुजरिम वगैरह बन जाऊंगा? मैं जानता हूँ मैं तुम्हारा पिता नहीं। तो फिर बनने की कोशिश भी मत कीजिए। वो मेरा अंकल है। ये कैसे हुआ? कोई ने गोली मारकर गाड़ी ले गया है। हमने एम्बुलेंस बुलाई है, वो आती होगी। मत मारो मुझे, एक मौका दो, एक मौका दो मुझे। मेरे अंकल को मौका दिया तुमने उन्हें बेमौत मार दिया। क्यों मारा? रोको उसे!